हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। हम पढ़ रहे थे मानव रोग यानी ह्यूमन डिजीज। ह्यूमन डिजीज में अपने जो चल रहा था जीवाणु जनित रोग यानी बैक्टीरियल डिजीज चल रही थी कि जीवाणु के द्वारा होने वाले रोग कौन कौन से, जिनमें हमने 4 रोगों को पढ़ लिया था इससे पहले। उन 4 रोगों में हमने पढ़ा था, सबसे पहले हमने पढ़ा टीबी या तपेदिक, उसके बाद में पढ़ा हमने टाइफाइड या जिसको हम कहते हैं मोतीजरा, उसके बाद तीसरा हमने पढ़ा हैजा या कोलेरा, और चौथा हमने पढ़ा था डिप्थीरिया। यानी कि 4 रोग हम पढ़ चुके हैं जो जीवाणुओं के द्वारा होते हैं। और इन चारों रोगों के बारे में हमने देखा था कि ये रोग जो है उत्पन्न कौन से जीवाणु द्वारा होते हैं, यानी कि रोग कारक जीवाणु कौन सा होता है, संक्रमण कैसे होता है इनका, कैसे लक्षण दिखाई देते हैं और कैसे इनका टेस्ट या परीक्षण किया जाता है। उसके बाद में हमने देखा था कि इनके लिए कौन सा टीका अवेलेबल होता है, कौन सा टीका लगाया जा सकता है, और लास्ट में हमने इसके उपचार के बारे में बात की थी। तो मोस्टली जो याद रखने वाली चीज़ें होती है उनमें से कुछ फैक्ट तो हमें समझ में आ जाते हैं। जैसे मान लो कि बैक्टीरियल डिजीज जितनी भी होती है वो एक तो आंत्र को भी प्रभावित करती है। तो ज़्यादातर रोग जो भी होंगे बैक्टीरियल डिजीज के, उनमें आंत्र से संबंधित कुछ कैरेक्टर भी हमें दिखाई देंगे, क्योंकि बैक्टीरिया जो है मोस्टली या तो दूषित भोजन के द्वारा या दूषित जल के द्वारा एंटर होता है। कई बार संपर्क से अन्य कारणों से होता है, पर मोस्टली जो है दूषित जल और भोजन के द्वारा जाता है। और भोजन और जल हम जानते हैं कि वो डायरेक्ट आंत्र से होता हुआ इंटेस्टाइन से होके गुजरता है। तो इन भागों को ये पहले प्रभावित करता है, यानी कि इन भागों से संबंधित जैसे कि पेट में दर्द होना या जो है उल्टी दस्त जैसी कुछ प्रॉब्लम्स है वो आम होती है। इसके अलावा सामान्यतः बुखार होना, सुस्ती होना, कमजोरी आना, ये भी सभी जो बीमारियां होती है उनमें देखने को मिलता है। बैक्टीरियल जो डिजीज होती है इनमें जो रोग कारक होता है बैक्टीरिया, उस बैक्टीरिया का नाम भी ज़्यादातर रोगों में रोग से मिलता जुलता होता है। जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस या जो टीबी रोग है, तो टीबी रोग या ट्यूबरकुलोसिस का जो रोगजनक है वो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, मिलता हुआ सा नाम है। इसी प्रकार से टाइफाइड का जो है साल्मोनेला टाइफी है। कोलेरा या हैजा का जो है विब्रियो कोलेरी। यानी डिप्थीरिया जो हमने पढ़ा था उसमें हमने देखा था कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरिया। तो ज़्यादातर जो नाम है आगे हम पढ़ेंगे उसमें भी देखेंगे। कुछ अगर रोगों को हम छोड़ देते हैं तो बाकी सभी जो रोग हैं उनके रोगजनकों का नाम रोग से मिलता जुलता होता है। तो थोड़ा याद करने में इससे भी आसानी हो जाती है। लक्षण में थोड़ा बहुत भिन्नता होती है और वो हम कैसे आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि कौन सा रोग जो है किस अंग को ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। तो उससे संबंधित कुछ कैरेक्टर स्पेसिफिक होते हैं, बाकी मिलते जुलते लक्षण होते हैं। सभी रोग जो भी बैक्टीरियल डिजीज होती है, सभी रोगों में मोस्टली जो उपचार होता है उसमें एंटीबायोटिक दी जाती है। कुछ में कोई इसके साथ में अलग से विशेष उपचार हो सकता है, पर एंटीबायोटिक सभी के उपचार में काम में आती है, तो उपचार में भी समानता मिलती है। तो इस तरह से जो है कुछ और बहुत सारे जो रोग हैं उनके टीके भी मिलते जुलते ही होते हैं। जैसे डीपीटी का टीका हमने बात की थी कल, जो डिप्थीरिया में यूज होता है, यही डीपीटी का टीका जो है पर्ट्यूसिस या काली खांसी में काम में आता है। यही डीपीटी का टीका टिटनेस में भी यूज होता है। इसी प्रकार से हमने जो टाइफाइड के लिए टीका देखा था टीएबी, वही पैराटाइफाइड ए और बी में यूज होता है। वही टीका टाइफाइड, पैराटाइफाइड ए व बी और कोलेरा यानी हैजा में भी यूज होता है। तो टीकों में भी काफ़ी समानता मिलती है। यानी कि हमें जो रोग है उन रोगों को अगर हमें स्टडी करना है डिटेल, तो आपस में कंपेयर करके हम इनको आसानी से याद रख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि उन 4 रोगों के अलावा बैक्टीरियल डिजीज में और कौन कौन सी बीमारियां हैं, कौन कौन से रोग हैं जो मानव में हो जाते हैं। तो उसके बाद के रोगों की हम बात करते हैं। उसके बाद में है अगला रोग है पर्ट्यूसिस रोग। 5वां जो रोग हम पढ़ेंगे वो है पर्ट्यूसिस रोग, या जिसको हम काली खांसी या कुकर खांसी या 100 डेज कफ के नाम से भी जानते हैं। पर्ट्यूसिस जो रोग है, पर्ट्यूसिस रोग का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये रोगजनक जो है वो उसका जो नाम है उससे रिलेटेड नाम इसका पर्ट्यूसिस हो गया। इसके अलावा काली खांसी या इसे कुकर खांसी कहा जाता है। कुकर का मतलब कुत्ता। तो कुकर खांसी, क्योंकि इस खांसी में क्या होता है, लगातार खांसी रहती है और रोगी को मोस्टली जो बच्चों में या रोगी में जो खांसी होती है वो खांसी से ऐसी आवाज़ आती है जैसे कि कोई कुत्ते का बच्चा या पिल्ला जो है वो आवाज़ निकाल रहा हो, तो उसकी जैसी आवाज़ सुनाई देती है। इस कारण इसको कुकर खांसी भी कहा जाता है।
100 डेज कफ, 100 डेज कफ नाम क्यों पड़ा? क्योंकि लगातार काफी समय तक ये खांसी चलती रहती है, काफी समय तक रहती है, इसलिए इसको इस तरह से नाम दे दिया गया। तो ये है अपना अगला रोग, पर्ट्यूसिस, काली खांसी, कुकर खांसी या 100 डेज कफ। इस रोग का रोगजनक कौन है? तो इसका रोगजनक जो है वो है बोर्डीटेला पर्ट्यूसिस, बोर्डीटेला पर्ट्यूसिस जीवाणु, या इसी का दूसरा नाम है हीमोफिलस पर्ट्यूसिस जीवाणु। ये है इसका रोगजनक। उसके बाद में हम बात करें संक्रमण की, कि रोग कैसे, यानी कोई भी स्वस्थ व्यक्ति है तो उसमें इसका संक्रमण कैसे होता है? तो स्वस्थ व्यक्ति के रोगी के संपर्क में आने से संक्रमण हो जाता है, मतलब जिसको ये रोग है उसके संपर्क में आने से, यानी कि उसकी जो है सांस के साथ, खांसी छींकने के साथ निकली हुई जो मुंह से निकली हुई जो बूंदें होती है वो यदि स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में चली जाती है तो उनके थ्रू जो ये बैक्टीरिया है ये भी चला जाता है। और भी जैसे कि उसका जूठा खाने से या मतलब रोगी के डायरेक्ट संपर्क में आने से ही रोग हो जाता है। साथ ही संक्रमित वस्तुओं से भी रोग हो जाता है, जैसे कि रोगी के द्वारा उपयोग की गई जो वस्तुएं होती है, बर्तन, कपड़े वगैरह, उनसे भी रोग होने का खतरा रहता है। क्योंकि हम जानते हैं खांसी इसमें लगातार आती है, और किसी भी व्यक्ति को जब खांसी आती है तो खांसी में खांसने के साथ साथ कुछ छोटी छोटी बहुत ही हल्की सी बूंदें भी निकलती है, और उन बूंदों के थ्रू जो बैक्टीरिया है वो कपड़ों पे, बर्तन पे या किसी दूसरी चीज पे जाके चिपक जाते हैं। और उन संक्रमित वस्तुओं को यदि कोई स्वस्थ व्यक्ति यूज करता है तो उसके थ्रू अगर वो उसके शरीर में चले जाते हैं तो उससे वो रोगी हो जाता है। तो ये इसके संक्रमण का तरीका। उसके बाद में हम बात करें लक्षणों की, यानी कि काली खांसी या पर्ट्यूसिस रोग है उसमें हमें लक्षण कैसे दिखाई देते हैं, कैसे पता करें कि यही रोग हुआ है। रोगी में क्या कैरेक्टर आएंगे? रोगी को एक तो लगातार खांसी होती है, यानी लगातार रोगी को खांसी आती रहती है। दूसरी चीज, लगातार खांसी हमने बात की थी, टीबी में भी होती है, तपेदिक में भी होती है। तो इसमें लगातार खांसी तो आती है, लेकिन खांसी के दौरान जब खांसता है रोगी तो खांसने के दौरान कुत्ते के बच्चे जैसे कुत्ते का बच्चा जो आवाज निकालता है, उस कुत्ते के बच्चे जैसी हुप हुप की आवाज आती है। अब लगातार खांसी रहेगी लंबे समय तक तो क्या होता है, जो पसलियां होती है, रिब्स होती है, उनमें ऐंठन आ जाती है, खिंचाव उत्पन्न हो जाता है, तो पसलियों में दर्द हो जाता है। या लंबे समय तक यदि खांसी चलती रहती है लगातार, तो लगातार खांसते रहने से पसलियों में फ्रैक्चर भी हो सकता है, और साथ ही साथ हर्निया भी हो सकता है, क्योंकि पसलियां खिंचती है, उनमें फ्रैक्चर हो सकता है। अदरवाइज वो खिंचती है तो उनकी वजह से शरीर की अदर जो पेशियां है वो खिंचती है, और उनकी वजह से हर्निया हो जाता है, यानी कि जो जननांग होते हैं, जैसे कि वृषण जो है वो वृषण कोश से उदर गुहा में आ जाते हैं, या फिर जो है मतलब अपना स्थान परिवर्तित कर लेते हैं, तो हर्निया रोग भी हो सकता है। उसके बाद में है टीका। तो यदि काली खांसी पर्ट्यूसिस होता है तो इसके लिए टीका कौन सा उपलब्ध होता है? तो डीपीटी का टीका, डीपीटी का वैक्सीन, जो कि डिप्थीरिया में भी यूज होता है। डी का मतलब डिप्थीरिया, पी का मतलब पर्ट्यूसिस, टी का मतलब टिटनस। डीपीटी का टीका इसमें प्रयोग किया जाता है। उपचार की अगर हम बात करें तो उपचार वही एंटीबायोटिक यानी कि प्रतिजैविक जो है वो यूज किए जाते हैं। तो ये था अपना 5वां रोग, पर्ट्यूसिस, काली खांसी, कुकर खांसी। ध्यान इतना रखना है, इसका रोगजनक कौन होगा? तो बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस होगा या हीमोफिलस पर्ट्यूसिस होगा। रोगजनक का नाम पता चल गया। अब हमें ये पता करना है कि संक्रमण, मोस्टली संक्रमण जो होता है बैक्टीरियल डिजीज का, तो संपर्क से हो सकता है रोगी के, या फिर संक्रमित वस्तुओं से हो सकता है, या दूषित जल और भोजन से। तो सेम इसमें भी। उसके अलावा लक्षण कैसे दिखते हैं? तो इसमें लगातार खांसी आती है, और खांसते दौरान जब खांसता है रोगी तो कुत्ते के बच्चे जैसी आवाज निकलती है, और कंटिन्यू ये खांसी बनी रहती है, तो इसकी वजह से पसलियों में ऐंठन, जकड़न या दर्द महसूस होता है। साथ ही फ्रैक्चर भी हो सकता है, या हर्निया रोग भी इसकी वजह से हो सकता है। यानी कि लगातार काफी समय तक यदि पर्ट्यूसिस रोग रहे तो हर्निया होने की संभावना हो जाती है। इसमें जो टीका लगाया जाता है, डीपीटी का टीका लगता है, और उपचार जो है इसका एंटीबायोटिक। उसके बाद में छठे रोग की अगर अपन बात करें तो छठा रोग हम पढ़ेंगे टिटनस। टिटनस रोग, जिसको हिंदी में धनुस्तंभ रोग कहते हैं या लोक जो कहते हैं। लोक जो यानी कि जो जौ है, जबड़े है, उनका लोक हो जाना, बिछ जाना। ये रोग किसकी वजह से होता है? इसका जो रोगजनक है वो है क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई जीवाणु। बैक्टीरिया है, जीवाणु है क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई।
तो इस क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई बैक्टीरिया की वजह से कौन सा रोग होता है? टिटनस, टिटनस टिटेनाई। और क्लोस्ट्रीडियम, तो क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई जीवाणु क्या करता है? टिटनस रोग उत्पन्न करता है। अब इसका संक्रमण कैसे होता है? तो टिटनस रोग का जो संक्रमण है संक्रमित सतह या रोगी के घाव या चोटग्रस्त भाग से या फिर मिट्टी से हो सकता है। यानी कि अगर मिट्टी में ये बैक्टीरिया है तो मिट्टी से संक्रमण हो सकता है, या फिर जो रोगी व्यक्ति है उस रोगी व्यक्ति को कहीं पर कोई चोट लगी हुई है, उसके घाव हो रखा है, तो उस घाव या चोट के संपर्क में आने की वजह से भी ये जो बैक्टीरिया है उस शरीर में प्रवेश कर जाता है, इसकी वजह से हो सकता है, या संक्रमित सतह को छूने से भी हो सकता है। जैसे कि अपन देखते हैं कि मोस्टली जो टिटनस रोग है, किसी को जैसे लोहे की चोट लग जाती है तो हम तुरंत उसको टिटनस का इंजेक्शन लगवाते हैं। तो ये सेम वही टिटनस है जिसमें कि लोहे की चोट लगने से हम सोचते हैं कि उसके ऊपर यदि जंग लगा होता है हल्का भी, कई बार तो जरूरी नहीं हमेशा जंग लगा होने से ही हो, तो उस लोहे की चोट की वजह से शरीर में जो है टिटनस रोग उत्पन्न हो जाता है। यानी कि क्लोस्ट्रीडियम टिटनस जो है जिस वस्तु से चोट लगती है उससे शरीर में प्रवेश करने ये जो है एंटर कर जाता है और अंदर जाकर के टिटनस उत्पन्न करता है। इसलिए तुरंत जो है बिना लक्षण उत्पन्न हुए, लक्षण जब दिखने लग जाते हैं 2-3 सप्ताह बाद इसके लक्षण दिखते हैं, जब इसके लक्षण दिखने लग जाते हैं तो उसके बाद में इसका इलाज करना मुश्किल हो जाता है, गंभीर हो जाता है। तो लक्षण दिखने से पहले ही जब भी चोट लगती है टिटनस का इंजेक्शन हमें लगवा लेना चाहिए। उसके बाद है लक्षण कैसे दिखाई देते हैं? सिर दर्द होता है, साथ ही जबड़े बिछ जाते हैं, जबड़े जो होते हैं जोड़ बिछ जाते हैं, ऐंठन होने लगती है शरीर में, शरीर अकड़ने लगता है, ऐंठने लगता है, मांसपेशियों में ऐंठन होती है, शरीर में ऐंठन होती है, पेशियां और तंत्रिका तंत्र इससे सबसे ज्यादा प्रभावित होती है। यानी शरीर की जो पेशीय कोशिकाएं, पेशियां है शरीर की, वो पेशियां और तंत्रिका तंत्र जो है इस रोग की वजह से इफेक्ट होता है। यदि उस रोगी को, इसके रोगी को यदि चोट लग जाती है कहीं पर, तो घाव जो है वो आसानी से ठीक नहीं होता है और उस घाव के स्थान पर एक काला सा धब्बा बन जाता है। मतलब जिसमें टिटनस रोग होता है तो उसमें ये लक्षण भी देखने को मिलता है कि उसको यदि चोट लग जाती है तो उस चोटग्रस्त भाग पर जो घाव लगा है वो आसानी से ठीक नहीं होगा और वहां पर एक काले रंग का धब्बा सा बन जाता है और वो काले रंग का धब्बा कहलाता है गैंग्रीन। गैंग्रीन का विकास हो जाता है घाव पर। तो ये सारे इसके लक्षण हैं। मोस्टली ये पेशियों और तंत्रिका तंत्र को इफेक्ट करता है। तो तंत्रिका तंत्र और पेशियों को इफेक्ट करने की वजह से ही जबड़े बिछ जाते हैं, ऐंठन होती है और सिर दर्द होता है। उसके बाद में इसका टीका, तो इसका भी टीका कौन सा है? डीपीटी का टीका। साथ ही साथ इसमें टिटनस का टीका भी लगाया जाता है। तो टिटनस का टीका जो है वो हमेशा के लिए नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं है कि लाइफ में एक बार लगा लिया और उसकी फिर लाइफ टाइम के लिए उसके लिए इम्यूनिटी हो जाती है, ऐसा नहीं है। समय समय पर टिटनस का जो टीका है वो लगाते रहना पड़ता है। तो उपचार इसकी बात करें तो इसमें भी जो है एंटीबायोटिक दी जाती है। जो टिटनस रोग होता है उसमें भी एंटीबायोटिक दी जाती है। साथ ही इसमें जो टिटनस टॉक्साइड है, टिटनस जो है किसकी वजह से हो रहा है उसी के अनुसार टिटनस टॉक्साइड या टिटनस एंटीटॉक्सिन भी दिए जाते हैं उपचार के रूप में। यानी टिटनस को खत्म करने के लिए टिटनस टॉक्साइड और टिटनस एंटीटॉक्सिन भी दिए जाते हैं। तो ये अपना दूसरा रोग यानी कि छठा रोग था टिटनस रोग। सातवां जो बैक्टीरियल डिजीज है, सातवां जो रोग है वो है बोटुलिज्म। बोटुलिज्म जिसको हिंदी में हम कहते हैं खाद्य विषाक्तता और इंग्लिश में कह देते हैं फूड पॉइजनिंग, यानी कि भोजन का विषाक्त हो जाना, फूड पॉइजनिंग हो जाना। कई बार क्या होता है, जो भोजन होता है खुला पड़ा रहता है और खुला पड़ा रहने की वजह से कुछ जो खाद्य पदार्थ है उनमें जो वसा है वो विकृत हो जाती है और विकृत हो जाने की वजह से उसमें टॉक्सिक इफेक्ट आ जाता है। उस भोजन को करने से जो है शरीर में जो है एक विषाक्तता उत्पन्न हो जाती है जिसको हम फूड पॉइजनिंग कहते हैं। लेकिन कभी कभी क्या होता है, अभी बात आती है कि जैसे ये विषाक्तता हो जाती है तो मोस्टली ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो भी खाद्य पदार्थ खुला रह जाता है उसमें जो बैक्टीरिया है वो वातावरण से उसमें एंटर हो जाते हैं और फिर उसमें वो ग्रो करने लगते हैं, यानी कि उसमें ऑक्सीकरण करते हैं, वो वायवीय श्वसन करते हैं, जिसकी वजह से जो खाद्य पदार्थ है वो दूषित हो जाता है। लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ भी आते हैं जैसे डिब्बाबंद जो खाद्य पदार्थ आते हैं। डिब्बाबंद खाद्य पदार्थ का मतलब है जैसे कि जूस वगैरह के कैन, जूस वगैरह के डिब्बे या अदर भी कुछ खाद्य पदार्थों के जो डिब्बे आते हैं, पैक्ड जो भोजन आता है
वो जो है डिब्बाबंद खाद्य पदार्थ है, इनमें क्या होता है कि उस जिसमें ये खाद्य पदार्थ डाले जाते हैं उसको ऑक्सीजन रहित करके उसमें फिर डाला जाता है। ऑक्सीजन रहित कर देने से क्या होता है, जो ऑक्सीकारी जीवाणु है वो उसमें पनप नहीं पाते और उसको नुकसान नहीं पहुंचा पाते, जिसकी वजह से लंबे समय तक वो सुरक्षित बना रहता है। यही कारण है कि जब हम देखते हैं कि हमारे घर में जब हम जूस वगैरह बनाते हैं, जूस वगैरह यूज़ करते हैं, तो मैक्सिमम 1 दिन तक कर लो, 1 दिन में भी खराब होने लग जाते, 1 दिन भी नहीं रुक पाता, पर मैक्सिमम उसके बाद खराब होता है। लेकिन जब मार्केट से हम डिब्बाबंद जो जूस वगैरह खरीदते हैं, जैसे रियल जूस है, फ्रूटी वगैरह होती है, तो ये सारे जो है लंबे समय, यानी जब इनको बनाया जाता है उसके बाद 4, 5, 6, 7 महीनों तक इनको यूज़ किया जाता है, तो उसमें ये खराब नहीं होते, क्योंकि इनको जो है अंदर का जो वातावरण है उसे ऑक्सीजन रहित कर दिया जाता है, यानी कि अवायवीय वातावरण बना दिया जाता है। लेकिन वहां पर क्या होता है, अवायवीय वातावरण बना देने की वजह से कोई भी बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाता। कौन से बैक्टीरिया? जो वायवीय बैक्टीरिया होते हैं, यानी जो ऑक्सीकरण करते हैं। लेकिन कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो अवायवीय होते हैं, यानी कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी वो क्या करते हैं, श्वसन करते हैं। और ऐसी स्थिति में डिब्बाबंद जो खाद्य पदार्थ है उनमें यदि ये अवायवीय बैक्टीरिया पनपने लगते हैं, तो ऐसी स्थिति में वो जो है फूड वो विषाक्त हो जाता है, घातक हो जाता है, और उसका सेवन करने से जो है फूड पॉइजनिंग या बोटुलिज्म रोग हो जाता है। हालांकि अभी जैसे अपने लॉकडाउन चल रहा है, तो वैसे भी ये है कि भाई बाहर से हमें कुछ भी यूज नहीं करना चाहिए, और वैसे भी जो है कहा जाता है कि डिब्बाबंद जो खाद्य पदार्थ है उनको बहुत ही कम, रेयरली या नए यूज करें तो ही अच्छा होता है। तो उसी रोग को हम देखते हैं, बोटुलिज्म या खाद्य विषाक्तता या फूड पॉइजनिंग। अब खाद्य विषाक्तता या फूड पॉइजनिंग उत्पन्न करने वाला जो अवायवीय बैक्टीरिया है वो कौन सा होता है? वो होता है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम जो बैक्टीरिया है वो क्या उत्पन्न करता है? फूड पॉइजनिंग या खाद्य विषाक्तता या बोटुलिज्म रोग उत्पन्न करता है। अवायवीय जीवाणु है ये। इसका संक्रमण कैसे होता है? डिब्बाबंद जो भोज्य पदार्थ है उनके द्वारा इसका संक्रमण होता है, यानी डिब्बाबंद भोज्य पदार्थों को हम यूज करते हैं तो उसमें ये अवायवीय जीवाणु हो सकता है और उससे फूड पॉइजनिंग हो सकती है। लक्षण कैसे दिखते हैं इसके? इसमें जो है तंत्रिका तंत्र और पेशियां प्रभावित होती है, यानी ये भी क्या करता है, टिटनस की तरह ही पेशियों और तंत्रिका तंत्र को इफेक्ट करता है, जिसकी वजह से बेहोशी सी होने लगती है, और अगर समय पे उपचार नहीं मिले तो रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। अब इसका उपचार क्या है? तो फूड पॉइजनिंग हो जाए, बोटुलिज्म रोग हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में एंटीटॉक्सिन या एंटीबायोटिक दिए जाते हैं, व एंटीटॉक्सिन्स दिए जाते हैं। तो ये था अपना तीसरा रोग, बोटुलिज्म या खाद्य विषाक्तता। उसके बाद में हम जो है चौथे रोग की बात करें, चौथा या वैसे 8वां रोग, क्योंकि 4 हम पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं, और वो हम पढ़ेंगे कुष्ठ रोग। चौथा जो रोग है, यानी कि 8वां जो रोग है अपना, वो कौन सा है? कुष्ठ रोग। कुष्ठ रोग या जिसको कहा जाता है लेप्रोसी, या इसी रोग को कहा जाता है हैंसन की बीमारी, हैंसन की डिजीज या हैंसन की बीमारी या हैंसन का रोग। ये है कुष्ठ रोग। अब इस कुष्ठ रोग कौन से भागों में होता है, कैसे प्रभावित करता है, कौन उत्पन्न करता है इसको, तो वो हम सब देखें। सबसे पहले हम बात करें इसके रोग कारक की। तो कुष्ठ रोग का रोग कारक या रोगजनक कौन होता है? कुष्ठ रोग का रोग कारक या रोगजनक होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री। माइकोबैक्टीरियम लेप्री कुष्ठ रोग का जो रोगजनक है वो है माइकोबैक्टीरियम लेप्री। जो जीवाणु होता है ये कुष्ठ रोग का रोगजनक होता है। अब बात आती है कि इसका संक्रमण कैसे होता है इस रोग का। तो इस रोग का संक्रमण जो होता है या तो दूषित भोजन या जल से हो सकता है,
यानी कि दूषित भोजन जिसमें कि ये बैक्टीरिया उपस्थित हो या लंबे समय तक रोगी के संपर्क में रहने से, लंबे समय तक रोगी के संपर्क से। तो ये है संक्रमण का तरीका कि दूषित भोजन या जल से हो सकता है, या फिर लंबे समय तक अगर रोगी के संपर्क में रहा जाता है, या फिर रोगी के शरीर पर, मोस्टली त्वचा को इफेक्ट करता है, तो त्वचा पर फफोले से या गांठें सी ऐसी कुछ बन जाती है, आगे चल के वो घाव बन जाता है जिसमें से कुछ रिसने भी लगता है गंभीर अवस्था में। यदि वो भी स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क में आ जाता है रिश्ता हुआ पदार्थ, तो उसकी वजह से भी रोग उत्पन्न हो जाता है। तो ये संक्रमण का तरीका। उसके बाद में इसके लक्षण। कुष्ठ रोग में क्या लक्षण दिखाई देते हैं? तो कुष्ठ रोग में क्या होता है, ये त्वचा को इफेक्ट करता है, तो इसकी वजह से जो लक्षण उत्पन्न होंगे वो हाथ या पैरों की अंगुलियों पर या फिर चेहरे के जो उभरे हुए भाग होते हैं इन पर दिखाई देते हैं। यहाँ पर जो ये बैक्टीरिया है ये गांठों के रूप में इकट्ठे हो जाते हैं, जिनको ग्लोबी कहा जाता है, और गांठों के रूप में इकट्ठे होकर के ये दिखाई देते हैं, गांठें सी बन जाती है। साथ ही साथ जो रोगी है उसकी जो अंगुलियां होती है वो इस तरह से या ऐसे मुड़ी हुई दिखाई देती है, यानी मुड़ जाती है अंगुलियां, विकृत हो जाती है, अंगुलियां विकृत हो जाती है, उभरे हुए भाग वो विकृत हो जाते हैं, और जो बैक्टीरिया है वो गांठों के रूप में दिखाई देते हैं, उभरे हुए ग्लोबी के रूप में दिखाई देते हैं। और इसके अलावा यदि गंभीर अवस्था होती है तो गंभीर अवस्था में रोगी में जो ये गांठें हैं उनसे घाव बन करके एक तरल लिक्विड सा रिसाव होने लगता है। तो ये इसके कुछ विशेष लक्षण हैं। उसके बाद में अपन इसके अगर टीके की बात करें तो इसका जो टीका है, यानी कि कुष्ठ रोग का जो टीका है वो है BCG का टीका। इसमें टीका किसका लगाया जाता है? BCG का टीका, जो कि तपेदिक या TB में भी यूज किया जाता है। तो BCG का टीका इसमें यूज किया जाता है टीके के तौर पर। और परीक्षण इसका कैसे किया जाता है? इसके परीक्षण को कहा जाता है लेप्रोमीन टेस्ट। परीक्षण को कहा जाता है लेप्रोमीन टेस्ट। और उपचार वही एंटीबायोटिक दी जाती है, प्रतिजैविक दी जाती है। होता क्या है कि पहले क्या होता था, शुरू में जब काफ़ी समय पुराने टाइम में जब कुष्ठ रोग किसी को हो जाता था, तो यूरोपीय देशों में क्या किया जाता था, उन कुष्ठ रोगियों को गांव के बाहर किसी एक स्थान पर रखा जाता था जहां पर केवल कुष्ठ रोगी रहते थे, और वह स्थान जहां पर ये कुष्ठ रोगी एक साथ रहते थे उसको कहा जाता था लेप्रे। तो उसी से ये रोग का नाम पड़ा। इसका टेस्ट लेप्रोमीन, और रोग कारक माइकोबैक्टीरियम लेप्री और लेप्रोसी रोग का नाम पड़ गया, यानी कि कुष्ठ रोग। तो ये 8 डिजीज हमने पढ़ी बैक्टीरियल की, यानी कि जीवाणु जनित 8 रोग हमने पढ़ लिए। 1-2 रोग और रह गए अपने, न्यूमोनिया है, मेनिंजाइटिस है, प्लेग है। तो कुछ रोग है उनके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में और अध्ययन करेंगे। आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वॉचिंग फॉर माय वीडियो।